सुनी, जिसे सुनकर वो नीचे गया और वहां का नजारा देख उसका बदन ठंडा हो गया था। मिस्टर अय्यर पागलों की तरह दीवार पर कान लगाकर खड़े थे और कह रहे थे, पापा मुझे बुला रही है, लेकर जाएगी, छोड़ेगी नहीं। तेरी कौन सी है पापा? क्या कर रहे हो आप? तेरी कौन सी है मंजिल? पापा देख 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 देख, बुला रही है। आऊंगा आऊंगा मैं तेरे साथ। पापा क्या कर रहे हो आप? क्या हुआ? दिन ब दिन इस तरह की हरकतें मिस्टर अय्यर की बढ़ती जा रही थी। एक दिन जब उनका बेटा काम से लौटा तो देखा कि कमरे में पिताजी अपनी ही तस्वीर दीवार पर लगा रहे थे। बेटे ने पूछा, यह क्या कर रहे हो? तो मिस्टर अय्यर ने कहा, तेरी मां मुझे ले जाएगी, सिर्फ माला खरीद के लगा देना। फोटो मैंने लगा दी है। तेरी मां मुझे छोड़ेगी नहीं, ले जाएगी बहुत जल्द मुझे। पिताजी की यह हालत बेटे से देखी नहीं गई। उसने शहर के बड़े से बड़े साइकियाट्रिस्ट को दिखाया, पर किसी के पास भी मिस्टर अय्यर की बीमारी का इलाज नहीं था। सबका कहना एक ही था कि मिस्टर अय्यर को आराम की सख्त जरूरत है। और इस तरह धीरे धीरे नींद की गोलियां उनका सहारा बन गई। रविवार का दिन था जब मिस्टर अय्यर का बेटा और बहू दौड़े दौड़े अपने कमरे से बाहर आए, उनके पिताजी के कमरे से आती हुई आवाजों को सुनकर। मैं मिक्सर ग्राइंडर हूं, तेरी मां मुझे चला रही। ये देख, एक पे देख देख देख, तो 3 तेरे पीछे तेरी मुझे मारने आ रही है। जब चीजें कंट्रोल से बाहर थीं, तो बेटे को अपना हाथ उठाना ही पड़ा। रविवार की शाम उस बंद कमरे से आवाजें आ रही थी। मिस्टर अय्यर के बेटे ने दरवाजा खोला तो ड्रेसिंग टेबल के ठीक सामने खड़े थे मिस्टर अय्यर, वो भी मिसेस अय्यर की साड़ी और गहने पहने हुए। बेटे को देखते के साथ ही बोले, अरे बेटा तू आ गया। सुन, तेरा फेवरेट खाना बनाया है मैंने, बैंगन का भरता। उधर डिनर टेबल पर रखा है, खा लेना, भूलना मत। मैं तो बिंदी लगाना ही भूल गई, ये देखेंगे तो गुस्सा करेंगे। कहाँ रख दी मैंने बिंदी? एक वो दिन था
और एक आज का। मिस्टर अय्यर की जगह इस घर में नहीं, अब मेंटल असाइलम में है। और उनकी जिंदगी का राज उनके बेटे और बहू दोनों के सामने आया जब वो मेंटल असाइलम में गए थे उनसे मिलने के लिए। तेरी मां ने कहा था कि वो जा रही है, पर वापस जरूर आएगी। आ गई है वो। मैंने उसे मार के दिखा दिया था कि उसने सुसाइड किया। मैंने जैसे उसे तड़पा तड़पा के मारा, वो अब मुझे तड़पा के मार रही है। नहीं खोलना चाहिए था दरवाजा। नहीं खोलना चाहिए था। कैसे हो बेटा?